Nation. Now I'm Pradeep Nambiar, and here we talk about news affecting the nation, Maharashtra and Mumbai. As I said, law is the crystallization of habits and thoughts of the society. When a society degenerates or its moral fiber is impaired, the legal system reflects its depravity. Every state system, there's a conflict between abiding law and arbitrary power. The test for every democracy, it stands or it falls according to its own choice. Whether to give supremacy to the law or to the will of the people, whether to constitute a moral association maintained by duty or a physical one kept together by force. We talk about the main news affecting the nation today. Bharat Ratna for Lal Krishna Advani ji, a great leader from the Bharatiya Janata Party, who has revived the BJP. Second, Rahul Gandhi's fantastic Bharat Jodo Nyay Yatra to get Nyay for the people of the country. And we talk about Mumbai, just Prakash se Ullasnagar mein firing hua. Firing inside a police station in Ullasnagar. Sharad Pawar, Supriya Sule, Uddhav Thackeray all castigate the Home Ministry, Devendra Fadnavis, saying law and order collapse. We start and we have esteemed guest in our studios today is Sanjay Thakur from the BJP. Thakur Sahab, Namaskar. We have got Hanumanth Pawar Sahab from the Indian National Congress. Pawar Sahab, Namaskar. We have got Surena Malhotra ji, Dr. Surena Malhotra ji from the Sharad Pawar Group, NCP. Welcome to the show, madam. We'll start with you, Sanjay Thakur Sahab. Thakur Sahab, Lal Krishna Advani ji ko Bharat Ratna. It is justified. He has been instrumental in reviving the Bharatiya Janata Party. Ram Mandir Andolan, do seats se leke 303 tak pahunchna, aur BJP ko the largest party in the whole world. Sanjay Thakur Sahab, your views on Lal Krishna Advani ji, Bharat Ratna. Sanjay Thakur Sahab, boliye. Okay, Nambiar sir. Advani, Advani ji ki jo rajnitik jeevan yatra hai, uske baare mein ek ek karke lagbhag sari cheezon ko aapne hi bata diya hai. Itna to nishchit hai ki ek mahan shakshiyat, ek mahan neta Bharat desh ki rajniti mein, jinhone apna pura jeevan Bharat desh ke utthan ke liye apni samajh se अपने तरीके से अपने विचार परिवार के साथ मिलकर अपने विचारों से जितना अच्छा से अच्छा काम हो सकता है भारत देश के लिए वो करने का प्रयास उन्होंने हमेशा जीवन में किया है. और यह हम लोगों के लिए सौभाग्य की बात है कि उनकी जैसी एक शख्सियत हम लोगों के बीच में आज भी है, जिसको भारत देश की चिंताएं, भारत देश के उत्थान की चिंताएं और अपने सामने अपने जीवन काल में ही भारत के स्वर्णिम युग को लड़ते हुए देखना उनके लिए भी संतोषजनक होगा और हम सब लोगों के लिए तो अत्यंत संतोषजनक और प्रेरणादायी है कि उनके बताए हुए रास्तों पे चलकर आज जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी कहां से शुरू होके जब दो सदस्य की शुरुआत और 202 से आज पूरे देश में जिस कदर भारतीय जनता पार्टी का प्रभुत्व स्थापित हुआ है सेवा भाव से, भारत की जनता ने जिस तरह से प्रेम और आशीर्वाद दिया है भारतीय जनता पार्टी को, तो निश्चित तौर से हमारे जो विगत में बड़े नेता रहे उन सब लोगों की अथक परिश्रम, मेहनत और आशीर्वाद से ही ये सब हो सका है. हाउ डू यू सी हनुमंत पवार साहब, वेलकम टू यू फ्रॉम द इंडियन नेशनल कांग्रेस. हनुमंत पवार जी, राम मंदिर, नमस्कार. राम मंदिर बना, राम मंदिर पुनर्निर्माण 22 जनवरी, एक बीजेपी का कहना ऐतिहासिक, पूरे विश्व, पूरे पृथ्वी, स्वर्ग और ब्रह्मांड जिस चीज का इंतजार कर रहे थे, उसके बाद हम देखते हैं अडवाणी जी को भारत रत्न मिलना. तो आप इस चीज को, अडवाणी जी का कंट्रीब्यूशन, जहां हमने कहा कि दो एमपी से लेकर 303 तक पहुंचाना और पूरे विश्व में सबसे लार्जेस्ट पार्टी बीजेपी को बना, हाउ डू यू सी हनुमंत पवार साहब? लाल कृष्ण अडवाणी साहब को आज भारत रत्न मिला है, उनके काम को क्रिटिक करने का आज का दिन नहीं है. उनको भारत रत्न से हमारी सरकार ने नवाजा है, मैं उनका अभिनंदन करता हूं. यस, एंड सुरेना मल्होत्रा जी, यू वांट टू कमेंट ऑन भारत रत्न फॉर लाल कृष्ण अडवाणी जी? यस, वी वुड लाइक टू कांग्रेचुलेट देम. आई मीन इट इज डेफिनेटली वेल डिजर्व एंड वी डोंट नो द टाइमिंग दैट वी वुडंट वांट टू से एनी कमेंट अबाउट द टाइमिंग पार्ट ऑफ इट. But then he deserved it from a long time. He deserves whatever he has done, definitely. We'll come back to Sanjay Thakur Sahab. Thakur Sahab, Prime Minister Modi aaj Odisha mein the and he said 11 crore
11 लाख करोड़ जितना न्यू इंडिया नया भारत का निर्माण के लिए जिस प्रकार से बीजेपी ने कंट्रीब्यूट किया, बीजेपी का लीडरशिप, बीजेपी लेड गवर्नमेंट बोले इस अमृतकाल में 11 लाख करोड़ इंफ्रास्ट्रक्चर में डेवलप किया हमने डाला है, और 2013 यानी कांग्रेस रूल में सिर्फ 2 लाख करोड़ था, ओनली 2 लाख करोड़, यानी पूरे डेवलपमेंट संजय ठाकुर साहब जो हुआ है ये आपका कहना है, जो अमृतकाल है मोदी साहब का, द डेकेड ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन, ये 10 साल जो ट्रांसफॉर्मेशन का था, बोले भारत का ट्रांसफॉर्मेशन हुआ है 10 साल में, और मगर राहुल गांधी जी का कहना है कि 10 साल अन्याय काल। संजय ठाकुर साहब देखिए, जो इस देश में डेवलपमेंट है, इंफ्रास्ट्रक्चरल डेवलपमेंट है, उसके जो आंकड़े हैं वो अपने आप में राहुल गांधी जी की बात को झुठला देते हैं। आजादी के बाद इतने लंबे समय तक लगातार सत्ता में रहने वाली पार्टी ने अगर जो 2 लाख करोड़ तक की प्रोविजन किया हो, और उसके बाद दूसरी भारतीय जनता पार्टी विचार परिवार की पार्टी सत्ता में आए और 10 सालों के अंदर अगर उस डेवलपमेंट के बजट 11 लाख करोड़ तक लगा के, और हर तरफ जब पूरी दुनिया महामारी, सदी की महामारी से जूझ रहा था, उस महामारी के दरमियान भी अगर इंफ्रास्ट्रक्चर का कोई काम इस देश में बंद नहीं हुआ, और इंफ्रास्ट्रक्चर का नेटवर्क चाहे सीमांत प्रदेश हो, भारत की सीमाओं से लगे हुए क्षेत्र हो, या भारत देश के अंदर हो, दुनिया का सबसे बड़ा चाहे पुल बनाना हो, चाहे मेट्रो का नेटवर्क फैलाना हो, चाहे अच्छी सड़कों का निर्माण करना हो, बड़े बड़े पोर्ट बनाने हो, नए नए आईएम्स बनाने हो, एम्स बनाने हो, अगर उसकी संख्या इतनी ज्यादा बढ़ जाती है तो हम तुलना नहीं करते, लेकिन हम आंकड़े जरूर बताना चाहते हैं कि कोई व्यक्तित्व और कोई सरकार, कोई विचारधारा अगर 10 सालों में इतना जबरदस्त ट्रांसफॉर्मेशन कर सकती है और ये गैप इतना बड़ा हो सकता है, तो कहीं ना कहीं उसको इसका क्रेडिट दिया जाना चाहिए। और जो नेता इस चीज को झुठलाने की कोशिश करते हैं, मुझे पूरा विश्वास है कि भारत देश की जनता एक बार फिर से उनके मुंह पे करारा जवाब देगी इस बात के लिए। पवार साहब, यू हर्ड संजय ठाकुर साहब फ्रॉम द बीजेपी, राहुल गांधी जी का भारत जोड़ो न्याय यात्रा, गरीबों को न्याय, युवाओं को न्याय, किसानों को न्याय, श्रमिक को न्याय, जो आदिवासी दलित को न्याय, आपका कहना है, कांग्रेस का कहना है कि 10 साल ये टोटल ये अन्याय काल है। Can you expand on that, Pawar sir? इस देश में ऐसा कोई तबका नहीं है जिसको मोदी सरकार ने पिछले 10 साल में ठगा नहीं हो। हम किसान से शुरुआत करें, हम युवाओं की बेरोजगारी के सवाल से शुरुआत करें, या हम छोटे व्यापारियों से शुरुआत करें, इस देश में जो इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने की बात अभी हमारे सहयोगी बीजेपी के प्रवक्ता कर रहे थे, तो हम तो 10 साल में यहां जो इंफ्रास्ट्रक्चर खड़ा किया था वो एक दो अमीर आदमी को बेचते हुए मोदी साहब को देख रहे। किसानों को रास्ते पे आना पड़ा, 1 साल लगभग आंदोलन चलाना पड़ा, हमारी जो रेसलर महिलाएं थी उनको रास्ते पे आना पड़ा। इस देश में पिछले 75 साल से सबसे ज्यादा बेरोजगारी का जो रेट है वो इसी सरकार के काल में हमको देखने को मिला। भाई, इनकी सरकार 80 करोड़ लोगों को मुफ्त में अनाज देने की बात भी करती है, 20 करोड़ से ज्यादा लोगों को हमने गरीबी रेखा से बाहर लाने की बात भी करती है। ये सब हम व्हाइट पेपर पे अब दिखाएंगे, ऐसा निर्मला सीतारामन मैडम ने कहा, तो हम कहते हैं कि व्हाइट पेपर जरूर निकालिए, निकालना ही चाहिए। एक बार इस देश को पता चलना चाहिए कि मोदी साहब ने जो जीएसटी लगाया था, गलत जीएसटी लगाया था, उसका क्या खामियाजा यहाँ की इकोनॉमी को भुगतना पड़ा। हमें उस व्हाइट पेपर में यह भी देखना चाहिए, सेंट्रल गवर्नमेंट में उसमें हिम्मत है इनमें, तो इन्होंने दिखाना चाहिए कि भाई नोटबंदी के जो फायदे आप गिनवाते थे वो भी नोट व्हाइट पेपर में हमें लिख के बताइए। आपको बताना पड़ेगा कि आप हर साल 2013 को, 12 को, 14 को आप भाषण में कहते थे कि हम हर साल 2 करोड़ नई नौकरियां देंगे, तो हम इस सरकार के 10 साल खत्म हो जाने के बाद अब ये देखना चाहते हैं, व्हाइट पेपर पे देखना चाहते हैं कि मोदी साहब ने हर साल 2 करोड़, इसके हिसाब से 10 साल में 20 करोड़ नौकरियां किसको दे दी है। महंगाई आसमान छूती जा रही है, एमएसपी किसानों को मिल नहीं रही है, बेरोजगार युवकों को रोजगार नहीं मिल रहा है, और हर दिन गरीबी यहाँ की बढ़ती जा रही है। ये 10 साल में अगर इन्होंने किया है तो भाई हाथ कंगनी को आशा कैसे, ये तो पूरा देश देख रहा है। ये टीवी पे क्या बोलते हैं,
ये आंकड़े क्या कहते हैं, इससे हमें कोई मतलब नहीं। हमें मतलब है कि यहाँ का जो आम आदमी है उसकी जिंदगी में उससे क्या फर्क पड़ा है। अगर 800 रुपए का गैस सिलेंडर आप भर के नहीं दे सकते थे तो आप उज्ज्वला गैस योजना के आंकड़े किसके ऊपर फेंक रहे हैं? वो वही गैस अब 1200 रुपए तक आके रुक गया है। जब 400 रुपए में गैस सिलेंडर मिलता था तो चिल्लाने वाली बीजेपी पार्टी अब कहां जाके बैठी है? तो इतना विकास दर बढ़ रहा है, इतनी तरक्की देश कर रहा है, तो भाई हमें गैस थोड़ा कम दाम में दे दो, हमें नौकरी दे दो, हमें एमएसपी दे दो, हमें सुरक्षा दे दो। ये तो बुनियादी चीजें हम मांग रहे हैं, 10 साल से मांग रहे हैं, लेकिन उसके ऊपर ये लोग कुछ भी नहीं बोलते, सिर्फ संसद में आके आंकड़े फेंकते हैं। वो आंकड़े जमीनी तौर पर झूठे साबित दिख रहे हैं। मैं आता हूँ ठाकुर साहब आपके पास आता हूँ, डॉक्टर सुरेंद्र मल्होत्रा जी से। डॉक्टर मल्होत्रा, डॉक्टर मल्होत्रा, प्राइम मिनिस्टर मोदी आज कहा कि 10 साल में हमने 1 लाख लखपति दीदी बनाए, 1 लाख लखपति दीदी, और ये 3 करोड़ लखपति दीदी, 1 करोड़ लखपति दीदी, ये 3 करोड़ लखपति दीदी बनाने का जो फाइनेंस मिनिस्टर का जो बजट है उसमें क्लियर कट दिख रहा है कि बहुत जल्दी 3 लाख लखपति दीदी, 3 करोड़ लखपति दीदी बनेगा। नाउ वुमन एम्पावरमेंट, डॉक्टर मल्होत्रा, महिला सशक्तिकरण, नारी शक्ति वंदन अधिनियम, बीजेपी अपने छाती को थपथपा रहा है कि देखो हमने क्या किया, 27 साल आप सिर्फ सोचते रहे हमने 3 दिन में कर दिया, 2 दिन में कर दिया। How do you see Dr. Malhotra? But उन्होंने जो किया वो क्या किया? Because it is just, they have shown that they have just started it and it will be done. When will it be done? It will be done in 2029 or 2032. It will go to that far. This is just a election gimmick. This is just that, okay, मतलब कुछ आगे चालू कर दिया और बस छोड़ दिया. So there are so many. If they wanted to do that, they would have done, they should have done it now. So immediately. Why wasn't it done immediately? I mean, it is just big showbazi ho gayi, sansad bulaya, ye bulaya, special session kiya, but ultimately what? They just said it, okay, it will be done, but so much time is still there. So how can the ladies feel that it, or in fact, iski jo start tha, wo to Congress ne aur NCP ne, unhone sabne milke kiya tha ki jo 33% aarakshan chahiye. ये बात तो जब, और उस समय तो बीजेपी ने उसको अटकाया था 2-3 बार। और यू से दैट इट इज जस्ट अ बिग पब्लिसिटी गिविंग एज यूजुअल, सो मच यू नो मनी इज ऑलवेज स्पेंट ऑन द पब्लिसिटी एंड व्हाट अल्टीमेटली व्हाट डू यू गेट इन हैंड? नथिंग रियली। ऑलवेज दे से दैट ओके घर घर में सबको घर मिलेगा, कितना 40% लोगों को तो अभी तक तो मिला ही नहीं है, तब के घर में नल आ जाएगा, अभी नल के कितने कनेक्शन अभी तक बाकी है। There are so many such things which they promise and then they don't deliver that. तो ठाकुर साहब आप सुन लिए बीजेपी, ठाकुर साहब आप सुन लिए, आपके जो उज्ज्वला योजना है, आयुष्मान योजना है, ये ढोंग का योजना है। डॉक्टर मल्होत्रा ने कहा घर से हर घर नल से जल सिर्फ आपका दावा था, हर घर, तो आप इसका क्या जवाब देंगे? क्या ये एक ढोंग, एक सिर्फ बातें हैं, कुछ हुआ नहीं है ऑन द ग्राउंड? देखिए ऐसा है, हमारी जो सुनैना बहन है वो तो खुद से ही लखपति दीदी है, इसलिए उनको हमारी गरीब बहनों के दर्द का कोई अंदाजा ही नहीं, उनको ये पता ही नहीं है कि कोई गरीब बहन, कोई गरीब माँ गांव में देहात में जब उसका बच्चा बीमार हो जाता है, 5,000 रुपए की उसको जब दवा करानी होती है तो उसको अपने गहने और जमीन गिरवी रखना पड़ता है साहूकार के पास, जो जमीन कभी उसकी नहीं होती है, गहना कभी उसके घर में लौट के नहीं आता है। तो आयुष्मान के बारे में अगर जानना हो तो हमारी वैसी माताओं बहनों के पास जाइए, सुनैना बहन हमारी नहीं बता पाएंगी। डॉक्टर सुनैना, रही बात, डॉक्टर बोलो, रही बात अभी मेरी बात पूरी नहीं हुई। हाँ, बोलिए। देखिए रही बात, अभी हमारे कांग्रेस वाले भाई सुरक्षा मांग रहे थे, पावर साहब, तो अगर, पावर साहब, अगर, अगर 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 ट्रेनों में बम फूटना बंद हो जाए, शहरों में बम विस्फोट होना बंद हो जाए, आतंकवाद की घटनाएं बंद हो जाए, उसके बाद भी ये सुरक्षित महसूस नहीं करते, तो फिर तो भगवान ही इनका मालिक है। इनको ये पता होना चाहिए कि इन्हीं की पार्टी के सो कॉल्ड इकोनॉमिस्ट डॉक्टर मनमोहन सिंह जी ने इस देश में प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन के दौर में, उनके जो प्रधानमंत्री थे मनमोहन सिंह जी ने लिबरलाइजेशन की शुरुआत उन्होंने की थी भाई साहब, आपको ये बात पता होनी चाहिए। ये जो झूठ मूठ का ढोंग आप लोग, एक तो राहुल गांधी आपके नेता झूठ बोलते हैं और आप लोग उसी झूठ को लेके पूरे देश में घूमते हैं, आप लोगों को यह शर्म भी नहीं आती कि राहुल गांधी तो छुप जाएंगे अपनी माता जी के आड़ में, आप लोग कहां छुपेंगे? इस देश की जनता को सब पता है
कि कितना काम हुआ है कितना काम नहीं हुआ है। आप तो ऐसे बता रहे हैं जैसे आजादी के बाद से 67 साल लगातार आप देश में शासन कर रहे थे, तो आप लोगों ने सबको रोजगार ही दे दिया था। रोजगार की कमी नहीं है, बेरोजगार अगर कोई हुआ है तो बेरोजगार हुए हैं नेताओं के घर के बच्चे और नेता। कांग्रेस के नेता बेरोजगार हो गए हैं, राहुल गांधी प्रियंका गांधी बेरोजगार हो गए हैं, रॉबर्ट वाड्रा का धंधा बंद हो गया है। इन सबकी बेरोजगारी का असर ये लोग देश के लोगों को आगे लाके इसी तरह की बातें करते, कितना दर्दनाक होता है, कितना शर्मनाक होता है। ये भूल गए कि इनके राहुल गांधी जिस प्राइम मिनिस्टर की मीटिंग में इनकी माता अध्यक्ष होते हुए यूपीए की चेयरपर्सन थी बैठी थी, ऑर्डिनेंस फाइनल किया, उस ऑर्डिनेंस को उन्होंने इसलिए फाड़ के फेंक दिया क्योंकि उनको अपनी सुप्रीमेसी दिखानी थी कि आई एम द सुप्रीम। और मुझे कांग्रेस का वो अधिवेशन भी याद है जब 10 सिलेंडर देना है फ्री की 12 सिलेंडर देना है फ्री, ये करते करते 2 दिन बीत गए और 2 सिलेंडर एक्स्ट्रा देंगे ये राहुल गांधी को क्रेडिट देने के अनाउंसमेंट किया गया। यहाँ कोई क्रेडिट लेने के लिए काम नहीं करता है, भारत देश के उत्थान के लिए, माँ भारती के वैभव को चमकाने के लिए और भारत की साख पूरी दुनिया में बने इसलिए काम किया जाता है। आप अच्छा काम करोगे तो आपको उसकी क्रेडिट मिलेगी, उसकी क्रेडिट लेने के लिए, उसकी शाबाशी लेने के लिए मुझे पूरी तरह से फेल कांग्रेस के नेताओं से क्रेडिट लेने की कोई जरूरत नहीं है। किसी से कांग्रेस के नेता से, राष्ट्रवादी कांग्रेस के नेताओं से हम लोगों को सर्टिफिकेट नहीं चाहिए। इस देश के जनमानस में हम लोगों को अच्छी तरह से सर्टिफिकेट दिया है और हर रोज हमको बता रहे हैं कि आप लोग अच्छा काम कर रहे हो, इसी तरह से सेवा करते रहो, आगे बढ़े चलो, जो गलत काम कर रहे हैं वो खुद बर्बाद हो जाए। हनुमंत पवार साहब आप सुन लिए, आप सुने नाउ दैट वाज व्हाट। तो राहुल गांधी जी जिस प्रकार से जोड़ो यात्रा, और मल्लिकार्जुन खड़गे साहब ने चिट्ठी लिखा अमित शाह जी को कि मणिपुर पे बात कीजिए, हर घंटा एक किसान आत्महत्या कर रहा है उस पर बात कीजिए, क्राइम अगेंस्ट वुमन 32%, तो रोशनी डालेंगे हनुमंत पवार साहब। मैं यहाँ मुझे लगता था डिबेट करने आया हूँ, लेकिन मैंने अभी बीजेपी के प्रवक्ता का भाषण सुन लिया। मैंने भाषण तो हमें भी बड़े बड़े आते हैं संजय ठाकुर साहब, भाषण अगर हम भाषण करने चले गए तो बीजेपी वालों के पैर के नीचे की जमीन किसकी। भाषण करके भाषण करके कांग्रेस पार्टी के जितने प्रवक्ता हैं सबको लेके आ जाओ, मैं अकेले उनको बोल दीजिए, आपके साथ आता हूँ ना आपके पास। बोलिए हनुमंत पवार साहब, बोलिए। क्रिटिसाइज नहीं कर रहा था ना आपके पवार साहब को, ना बोलिए, मैं पार्टी पॉलिसी पे बोल रहा था। अगर ये मुझे इंडिविजुअली अटैक करेंगे ना, कोई बात तो मैं इनको ये बताऊंगा कि इनकी पार्टी के जितने भाषण देने वाले लोग हैं वो सब आ जाए एक दिन मेरे साथ। कोई बात नहीं, अभी आपके पास आते हैं ना, पहले सुनिए उसे। हनुमंत पवार जी जो बोल रहे हो सुनिए ना, बोलिए पवार साहब बोलिए। इनकी जो बहुत है ना फिल्मी लायक है ना, किसी का सुनने का नहीं, ये भी इनके व्यक्तित्व से टपकती है। आप जब बोल रहे थे, आप जब हमारे नेता की शरण निकाल रहे थे तो भाई हम तो सुन रहे थे, हमें पता है कब हमें मौका मिलने वाला है और कब हम हिसाब किताब करने वाले हैं, इसलिए हम सुरक्षा मांग रहे थे ठाकुर साहब आपकी बीजेपी से कि आपने पुलवामा में जो हमारे सैनिक मारे हैं उसका हिसाब आप तक दिया नहीं, उरी का जो हत्या हुआ है इसका हिसाब आप तक दिया नहीं, मणिपुर जो हमारे इसके ऊपर बोलने के लिए आपका मुंह साफ सुन गया था, तभी नहीं बोले आप सुरक्षा के ऊपर। जब हमारे किसानों पर लाठियां पड़ रही थी इसलिए हम सुरक्षा मांग रहे हैं, जब भ्रष्टाचार करने वालों को आपका शासन गुजरात का छोड़ रहा था तब हम महिलाओं के लिए सुरक्षा मांग रहे थे, तब आपके नेता को क्या साफ सुन गया था बोलने के लिए। भाषण तो हमें बहुत आते हैं, आप बात करते हो राहुल गांधी जी की शरण निकालते हो, आपको शरण आनी चाहिए जब कांग्रेस के नेताओं को आप बेरोजगार बोलते आपके पंडों में डाल के लेते हो। दिग्विजय ज्योतिरादित्य सिंधे को आपने आपके बगल में डाला, हमारे नारायण साहब को आपने अपने बगल में डाला, हमारे विखे पाटिल साहब को आपने अपने बगल में डाला, हमारे हेमंत बिस्वा शर्मा आपने हमारे ही ऊपर भोगने के लिए छोड़ देते हो। ये कांग्रेस की बेरोजगारी आपको हटाने के लिए लगाया था देश में सत्ता में, है आपके पास कुछ जवाब? अगर आपने हिम्मत है, अगर मोदी जी राष्ट्र निर्माण का काम कर रहे हैं और वो कोई भी लेना नहीं चाहते कि मैंने ये किया वो नहीं किया, तो भाई प्राइम मिनिस्टर साहब संसद भवन के उद्घाटन के लिए राष्ट्रपति महोदय को क्यों नहीं बुलाते? राम मंदिर जितना बड़ा खड़ा हो गया, देश का मंदिर था, भगवान का मंदिर था, हमारा राम का मंदिर था, वहां क्यों राष्ट्रपति महोदय को आपने नहीं बुलाया?
नरेंद्र मोदी साहब को क्रेडिट लेने की आदत बहुत पुरानी है, हम जानते हैं, कांग्रेस की फिक्र मत कीजिए, आपको हमारे देश चलाने के लिए लोगों ने चुन के दिया है, तो कांग्रेस के नेताओं को, एनसीपी के नेताओं को छोड़ के, कांग्रेस को छोड़ के देश चला के दिखाओ, है आपने हिम्मत? आपका होम मिनिस्टर भाषण में कहता है कि नीतीश कुमार के लिए हमारे दरवाजे बंद हो गए हैं, वही नीतीश कुमार साहब को कांग्रेस को लेकर गल बिहार में घूम रहा है, ये आपकी भाषा, ये आपका नतीजा, ये इसके लिए आपको सत्ता दी थी, आपको सत्ता में रहने का अधिकार इस देश की जनता 2024 में खारिज करके रहेगी, आपको मरने के लिए कुछ भी नहीं, आपने फेंकते हो आप, और आप कहते हो राहुल गांधी जी ने ये किया वो किया, भाई 10 साल हुए मोदी जी को बोलो 2 करोड़ रोजगार देने वाले के कहा है, भाई 10 साल हो गए एमएसपी किसानों की आय दुगनी करेंगे, ऐसे भाषण अभी भी हम सुनते हैं, सुप्रीम कोर्ट में आपने लिखा कि हमारी दुगनी किसानों की आय हो गई, संसद में आपके मिनिस्टर ने बोला कि किसानों की आय दुगनी हो गई, भाई डीएपी का रेट आपने 20% बढ़ाया, तभी आपको किसानों की याद नहीं आई, जब वोट लेना है तो किसानों की याद आती है, एक भी दिन क्योंकि जीवन भर उन्होंने भ्रष्टाचार इनके नेता जब बेल कांग्रेस के अध्यक्ष संजय ठाकुर जी जरा सुनिए ना, संजय आपके पास आऊंगा, बोलिए ना, इनसे पूछिए कि इनके नेताओं को क्यों जाके आपको आपके नेता जाके चाइनीज सेना से मीटिंग कर रहे थे, एग्रीमेंट कर रहे थे, और जब देश ने पूछा तब उन्होंने झूठ बोला, उन्होंने बोला कि हम मिले ही नहीं, और जब भारतीय जनता पार्टी के लोगों ने सबूत दे दिया। अरे ठाकुर साहब पर 2 मिनट सुनिए तो सही, हनुमान गौर साहब, हनुमान गौर साहब, हनुमान गौर साहब, हनुमान
हनुमान गुहार साहब जरा दो मिनट सुनिए, दो मिनट सुनिए। अच्छा डॉक्टर मल्होत्रा, डॉक्टर मल्होत्रा, डॉक्टर मल्होत्रा, अरे सुनिए तो सही, डॉक्टर मल्होत्रा, डॉक्टर के बारे में बात करो, डॉक्टर मल्होत्रा को बोलने दो, डॉक्टर मल्होत्रा, डॉक्टर मल्होत्रा, गुहार साहब जरा दो मिनट, डॉक्टर मल्होत्रा, डॉक्टर मल्होत्रा, कुछ भी बात नहीं करते। हाँ डॉक्टर मल्होत्रा बोलिए, डॉक्टर मल्होत्रा, शरद पवार साहब ने कहा कि किसान कर्ज माफ, जो जब शरद पवार साहब एग्रीकल्चर मिनिस्टर थे तो जिस प्रकार 70,000 करोड़ पवार साहब, 70,000 करोड़ डॉक्टर मल्होत्रा पवार साहब सालों में ही इस देश के किसानों की आत्महत्या है। डॉक्टर मल्होत्रा, डॉक्टर मल्होत्रा, यही महाराष्ट्र जहां प्रतिबंध कर रहे हैं, उस वक्त के मुख्यमंत्री आदरणीय देवेंद्र फडणवीस जी ने हर इलाके में जल युक्त दीवार के कार्यक्रम, वहां पे पानी देने की व्यवस्था की। आप लोग तो हाथ से उनको बोलने तो दो ना, उसके बाद हत्या कर रहे थे ठाकुर साहब, आपके पास इसके बाद आते हैं डॉक्टर, शासन किया है डॉक्टर मल्होत्रा जी के पास, आपके पास आते हैं हम लोग डॉक्टर, सरकार की पराकाष्ठा भी देखी है और चोर चोर मौसेरे भाई जब पकड़े गए तब दर्द हो रहा है। ठाकुर साहब जरा सुनिए, डॉक्टर, डॉक्टर मल्होत्रा, डॉक्टर मल्होत्रा जी को सुनिए, इस देश में भारतीय जनता पार्टी की सरकार एक भी भ्रष्टाचारी को नहीं छोड़ेगी, भ्रष्टाचारियों को भ्रष्टाचार की सजा दी जाएगी और जितने भी भ्रष्टाचार करोगे चाहे 50 साल पहले किए होगे वो सारा भ्रष्टाचार निकाला जाएगा और जो लोग उसमें शामिल हैं उनको दंड दिया जाएगा, फिर भले चाहे राहुल गांधी ही क्यों ना हो। और यही दर्द है आप लोगों का कि आपके नेताओं का भ्रष्टाचार देश के लोगों के सामने उजागर हो रहा है। अभी अभी डॉक्टर, डॉक्टर नहीं कर पा रहे हो और डॉक्टर मल्होत्रा बेताब है कि किसी तरह से ये सरकार जाए, इसलिए इस देश में ठाकुर साहब सुनिए ना, आप लोग संजय ठाकुर साहब जरा सुनिए, संजय ठाकुर साहब सुनिए, सभी हाथ मिला लेते हैं जाके, संजय ठाकुर साहब आप लोगों को, ठाकुर साहब सुनिए सुनिए, जब दो मिनट मल्होत्रा जी को बोल रहे थे, चाइना घुसखोरी की थी, भारत की सेनाएं लड़ रही थी ना बहन जी, तब राहुल गांधी जाके चाइनीज सेनाएं से मीटिंग कर रहे थे, एग्रीमेंट कर रहे थे, तो हमारी बहन आप कोएलिशन पार्टनर है ना बहन जी, आपको तो पूछना चाहिए था ना राहुल गांधी से कि आपने चाइना से जाके कौन सा एग्रीमेंट किया, हम तो आपके कोएलिशन पार्टनर है, हमको भी बताओ मेरी बहन, एक बार तो पूछ लो आप राहुल गांधी से कि क्या एग्रीमेंट किया चाइना से, क्यों राजीव गांधी फाउंडेशन में चाइना से पैसे आते हैं, आप तो पढ़ी लिखी हैं, आप तो पूछो। अच्छा सुनिए, अब डॉक्टर मल्होत्रा जी बोलिए, थोड़ा डिसिप्लिन रखिए ठाकुर साहब, थोड़ा बात करने दीजिए सबको, पवार साहब जस्ट दो मिनट, डॉक्टर मल्होत्रा, डॉक्टर मल्होत्रा, शरद पवार साहब ने कहा और मल्लिकार्जुन साहब खड़गे साहब ने हाईलाइट किया, हर घंटा एक किसान आत्महत्या कर रहा है, पवार साहब ने कहा मैं जब एग्रीकल्चर मिनिस्टर 70,000 करोड़ किसान कर्ज माफ, मगर मोदी साहब के रिपोर्ट कार्ड बहुत जबरदस्त है, रिपोर्ट कार्ड मोदी साहब के जबरदस्त है जो ठाकुर साहब ने सुना है, क्या आपको लग रहा है कहीं ना कहीं मिसमैच है रिपोर्ट कार्ड को जो हम बोल रहे हैं, मिसमैच बिकॉज सो मेनी 89,000 प्लस किसानों ने आत्महत्या कर दी है, किसान त्रस्त है, आप अनियन पे एक्सपोर्ट उनको बोले कि आप एक्सपोर्ट मत करो, उनको हमी भाव कोई देते नहीं है और उनको उनका इतना सारा कर्ज माफी भी नहीं होती है, उनको अपने और नए कर्ज भी उनको मिलते नहीं है, उनका जो भी नुकसान हुआ है, काफी नुकसान महाराष्ट्र में भी काफी नुकसान हुआ है, अकाली बारिश गिरा है, बिग डिट्रीमेंटल इफेक्ट ऑन द खेती पे, बट उनको कुछ भी मतलब उनका बीमा भी नहीं मिला है, नुकसान भरपाई नहीं मिली है, तो काफी सारी चीजें है जो बहुत त्रस्त है। अभी उनको इलेक्ट्रिसिटी, दिन में इलेक्ट्रिसिटी देने का भी मतलब रिक्वेस्ट की हुई है, वो भी नहीं मिल रही है, उनको रात को ही काम करना पड़ता है, वहां पे उनके ऊपर अटैक हो सकता है, लेपर्ड का अटैक हो सकता है, सो दीज आर द थिंग्स विच हैव टू बी यू नो ऑल दैट हैज टू बी फ्रेंडली टू द किसान, बट यहाँ ऐसे हो रहे कि जो छोटे किसान है उनको मतलब उनका बिजनेस उनका सब ठप करने की कोशिश की जाती है, क्योंकि दिस हैज टू बी कन्वर्ट, दिस हैज टू बी गिवन टू द बिग कॉर्पोरेट्स, सो द यू नो द वो लगे हुए हैं कि उनकी कैसी बर्बादी होगी, हाउ दे विल बी दे नुकसान कैसे सहेंगे, और फिर अल्टीमेटली द होल थिंग विल बी ट्रांसफर टू द बिग कॉर्पोरेट्स, तो दिस इज व्हाट दे उनको कुछ हमी भाव कुछ नहीं मिलता है, मिल्क को नहीं हमी भाव है, नथिंग, दे आर लाइक एब्सोल्युटली बीज बियाने खत सब पे ऊपर जीएसटी लगी हुई है, उनके जो औजार है उनके जो वाटर डिस्टिंग सब उसके ऊपर जीएसटी लगी हुई है,
सो दैट इज दे जस्ट डोंट हैव एनी रिस्पाइट. देखिए बहन जी, बहन जी, ठाकुर साहब सुनिए, डिसिप्लिन लगते हैं आप, हनुमान कौर जी को भी बोल लेते हैं, सामने लाके पढ़ दीजिए, इन चीजों का आधार नहीं है, आप पढ़िए ना, आप क्यों देख ले लीजिए उसको, आपकी पार्टी ने लिख के दिया आप पढ़ दीजिए. यही तो हो रहा है कि ग्राउंड रियलिटी जो है उसकी बात ना करके एक एजेंडा सेट करने के लिए एक नैरेटिव सेट करने पवार साहब अपने प्रवाह आपको पवार साहब के बारे में बता रहा हूँ. पवार साहब के बारे में उनको ग्राउंड लेवल बहन जब पवार साहब इस देश के कृषि मंत्री थे, इस देश में फूड सिक्योरिटी बिल आया, फूड सिक्योरिटी बिल पास हुआ, इस देश के गरीबों को इस देश में अनाज सड़ रहा था, वो अनाज जब देने की बात कही गई हमारी बहन, तो पवार साहब ने कृषि इस देश के कृषि मंत्री रहते हुए ऑफिशियल स्टेटमेंट किया था कि हमारे पास अनाज है लेकिन हमारे पास पूरे देश के गरीबों को उसको बांटने का सिस्टम नहीं है. दूसरी बात आपको बता रहा हूं, पवार साहब ये कृषि जो आप बातें कर रहे हैं ना पहुंचानी, अभी कोविड जब चल रहा था इसी पवार साहब के आशीर्वाद से शिवसेना कांग्रेस और एनसीपी ने मिलकर सरकार बनाया, अचानक से इस देश में लॉकडाउन हो गया, इस देश का गरीब रेहड़ी पटरी दिहाड़ी करने वाला मजदूर जो रोज कमाता था रोज खाता था उसको खाने के लिए जब इनकम बंद हो गई उसकी लॉकडाउन हो गया, तो केंद्र सरकार ने यह कहा कि इमीडिएटली पीडीएफ सिस्टम के तहत इन लोगों को केंद्र ने जो अनाज दिया इन सारे लोगों को दे दिया जाए. आपको जान के आश्चर्य होगा मेरी बहन कि इसी देश इसी प्रदेश के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे जी ने यह कह दिया कि जो राशन डिपार्टमेंट ने राशन भेजा है पहले वो राशन आप खरीद लो राशन कार्ड से, उसके बाद केंद्र सरकार से भेजी गई मुफ्त अनाज आपको मिलेगी. आप बताइए अगर उन गरीबों के पास पैसा होता तो केंद्र सरकार को मुफ्त में देने की जरूरत क्यों पड़ती बहन. लेकिन ये लोग देश के लिए लोगों के लिए काम नहीं करते, इनको डर था कि सरकार का मुफ्त में दिया हुआ अनाज अगर हर घर तक पहुंच जाएगा तो लोगों में मोदी जी की वाहवाही हो जाएगी. इन्होंने शर्त लगा दी कि पहले राशन से अनाज खरीदो. कितना दुर्दैव है, आप लोगों की जान की कीमत पे राजनीति कैसे कर सकते हैं. और पवार साहब की राजनीति के बारे में हम लोग बहुत छोटे हैं, पवार साहब बहुत बड़े नेता हैं, लेकिन अगर उनकी राजनीति के बारे में अगर बात की जाए मेरी बहन, तो इस देश में बहुत कुछ बात करने के लिए है. मैं उनके बारे में बात नहीं करना चाहता लेकिन जो चीजें की जा सकती थी उसको भी करने से इनकार कर दिया. और जब भारतीय जनता पार्टी की सरकार आई और जिन प्रदेशों में भारतीय जनता पार्टी की सरकार थी उन प्रदेशों में सुचारू रूप से वो अनाज लोगों के यहाँ पहुंचाए गए, ये इस देश की जनता जानती है. इसलिए देश की जनता ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और भारतीय जनता पार्टी को आशीर्वाद दिया हुआ है. जनता ये भी जानती है कि कोविड के टाइम में इट वॉज द महाविकास आघाड़ी हु हैंडल द कोविड वेरी प्रॉपरली. They were the only scientific, they had a very very scientific approach to the COVID management. वो नहीं होते तो हम लोग सिर्फ थालियां बजाते रहते, हम लोग सिर्फ दिए जलाते रहते बस. एंड देन गंगा पूरी मतलब जैसे गंगा में जैसे प्रेत बह रहे थे पूरी बह रहे थे वैसे महाराष्ट्र में भी हो जाता. बट नो, महाराष्ट्र द कोविड वॉज हैंडल्ड वेरी प्रॉपरली एंड वेरी नाइसली. And I'm a doctor. As a doctor also, I say that it was handled so beautifully. Every step was thought about. Every new step, scientific step, there were discussions with all the doctors. And that every step was taken. In fact, Dharavi model was also praised by worldwide. And I really think that what would have happened if this Mahavikas Aghadi Sarkar was not there. Madam, I am father of a doctor. I am brother of gold medalist Dr. Vikram. You have to protect an ideology. That's why you have to portray only good things. It's not fair. I am the brother of the gold medalist doctors, my dear sister. And I know the actual situation was not happening in Maharashtra and how contracts were given. And today, still that is investigated. That only the BJP, the then chief minister's relatives were getting contracts. The world has recognized the response of India. Only you saying that world. You are the one who have given COVID medicine, COVID vaccine to the whole world.
but because you have to protect one ideology, you can lie like it this. Is not an ideology. I don't buy this. Have not India given vaccine to the whole world? अरे ठाकुर साहब, अब हनुमान पवार साहब को सुनिए. ठाकुर साहब, गवर्नमेंट टू हैड डन इट, इट वाज नॉट यू हैड डन इट. संजय ठाकुर साहब, जरा डिसिप्लिन, जरा जरा पवार साहब, पवार साहब को बोलने दीजिए. अब सुनिए, अब डिस्टर्ब मत कीजिए पवार साहब को. यू, वी हर्ड यू. मोदी जी के आपने अच्छा रिपोर्ट कार्ड सुना है. मोदी जी का बहुत काम का प्रशंसा आपने किए, स्टेट, इंटरनेशनल और हर घर नल से जल तक. पवार साहब आप बोलिए. ठाकुर साहब सुनिए, इसके बाद आपके पास आता हूं. बोलिए बोलिए पवार साहब. मुझे जो परिस्थिति के विवश होके जो जोर जोर से चिल्ला चिल्ला के बोलना पड़ रहा था, वो मुझे अब आशा है कि इत्मीनान से बोलने का मौका. आराम से बोलिए. तीनों मुझे होंगे. पहली बात तो हमारे ठाकुर साहब ने कहा कि अचानक से लॉकडाउन लग गया. तो भाई, अचानक से लॉकडाउन लगा नहीं था, लगाया गया था. बिना सोचा समझा लॉकडाउन लगा के इस देश के हजारों लोगों की जान आपके वो बिना नतीजे से, बिना सोचे समझे, बिना कुछ तैयारी किए बगैर जो आपने लॉकडाउन लगाया था, उसके बाद लोगों की जाने गई. आपने बीजेपी के महासम्मेलन के लिए तो रेल दे दी है, बीजेपी के मोर्चाओं के लिए तो आप गाड़ी देते थे, लेकिन जमीन की हकीकत में बताता हूं, पूना से, मुंबई से जब लोग अपने गांव जा रहे थे तो उन्हें ना रेल मिल रही थी, ना कोई गाड़ी मिल रही थी. एक दिन में पूरा देश धस करके बंद करने से क्या हमारे ऊपर संकट आ सकता है? प्राइम मिनिस्टर के जवाबदेही पद पे बैठे हुए आदमी ने सोचा नहीं था. जब बहुत जान पे आ रही थी लोगों की, तो लोगों ने अपने खुद के इंतजाम भूल लिए थे. तब मोदी साहब संसद के बाजू में जो उनका घर है, प्राइम मिनिस्टर हाउस है, बैठ के पट्टियों को दाने खिलाते हुए हमने महाराष्ट्र में जितना मॉडल कोविड के बाद महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने खड़ा किया था, दुनिया भर में इसकी सराहना हुई थी. आपके सेंटर गवर्नमेंट ने भी, ये अच्छी तरह से सुन के ले लो, ये कांग्रेस का प्रवक्ता, एनसीपी की प्रवक्ता मैडम के नहीं, उस वक्त के न्यूज़पेपर निकालिए, होम मिनिस्टर के जो सेक्रेटरी थे उनके स्टेटमेंट आप निकालिए और इस महाराष्ट्र गवर्नमेंट की किसने थपथपाई, जो मीडिया थे उन्होंने भी किसकी पीठ थपथपाई थी. तो कोविड में हमने थालियां नहीं बजाई थी, दिए नहीं लगे थे, हमने लोगों की जान बचाई थी. तब भारतीय जनता पार्टी की महाराष्ट्र की इकाई और हर जिले की, हर गांव की इकाई मोर्चा निकालती थी, ये खोलो वो खोलो, ये करो वो करो बोल के पुलिस प्रशासन पे और यहाँ के प्रशासन पे दबाव डालती थी. तो हमने अच्छी तरह से देखा है. वही दूसरी बात शरद पवार साहब की ओर से और फुल सिक्योरिटी की भी आपने बात, तो आपने पवार साहब को रिपीट करने से या मेरे उनकी पक्ष लेने से भी जांच की मोदी पार्टी में आते और भाषण देखिए पवार साहब के गुण गुनगुनाते हैं, शायद कल उनके बगल में भी जाके बैठ सकते हैं, उनको भी बगल में ले सकते हैं. तो पवार साहब को क्रिटिक करने की जो भूल है वो आप भी ना करें, हम भी ना करें तो अच्छा है. मोदी साहब तो खुद उनका मैं विद्यार्थी हूँ ऐसे बोल के महाराष्ट्र से गए हैं 2015 में आए. और तीसरी बात, लोगों की जान की कीमत मोदी सरकार को कतई नहीं है, ये पूरे 10 साल में हमने देखा है. एक एक ऐसी घटना थी जिसमें जम्मू से लेकर श्रीनगर तक हमें एरोप्लेन चाहिए, ऐसा मिलिट्री के अधिकारियों ने कहा था. उस वक्त के जो गवर्नर थे उन्होंने भी अब सामने आके कहा है कि एरोप्लेन सैनिकों के लिए, हमारे मिलिट्री आर्मी के भाइयों के लिए एरोप्लेन मांगा था, दिया नहीं गया. बाय रोड, हिंदुस्तान के इतिहास में बाय रोड जम्मू से लेकर श्रीनगर तक पहली बार इतने बड़े संख्या में सैनिक जा रहे थे. पुलवामा में उनकी जान चली गई, सेंट्रल गवर्नमेंट की जिम्मेदारी थी और है. वो इतना बड़ा आदमी कैसे आया था, आज तक होम मिनिस्ट्री हमें बता नहीं सकी. लोगों की जान आपको कोई मायने नहीं रखती, इसका इससे बड़े सबूत नहीं होगा. पिछले 8 महीनों से मणिपुर में चल रहे हैं लोग, उनकी बच्चियों पे, छोटे छोटे बच्चों की हत्या हो रही है, सरकार कुछ भी नहीं कर रही है. मालदीव में जाने के लिए, दूसरे देश में जाने के लिए मोदी साहब 10 बार हिंदुस्तान से बाहर चले गए हैं. हमारे महाराष्ट्र में चुनाव के प्रचार करने के लिए मोदी साहब 10 बार आ चुके हैं. मध्य प्रदेश में, कर्नाटक, तेलंगाना में इलेक्शन हुए, 10 बार मोदी साहब गए. लेकिन हमारे देश का अहम हिस्सा मणिपुर है जो चल रहा है,
वहां के लोगों की जान की कीमत मोदी साहब के लिए कुछ भी नहीं है। जब किसान आंदोलन कर रहे थे तो 700 किसानों की जान ठंड से वहां गई, पुलिसों ने लाठियां बरसाई, गोलियां बरसाई, हमारे लोगों की जान जा रही थी, किसानों की जान जा रही थी, मोदी साहब को उसकी फिक्र नहीं थी। हमारे यूनिवर्सिटी में अब बेरोजगारी की वजह से स्टूडेंट आत्महत्या कर रहे हैं, लेकिन उसके ऊपर मोदी साहब कुछ नहीं बोल रहे हैं। अभी हाल ही में हमारे जम्मू कश्मीर में हमारे 4 सैनिकों की जान गई है, उसके ऊपर मोदी साहब बोलते नहीं है। तो 10 साल आप सेंट्रल गवर्नमेंट में बैठे हो, तभी संसद में घुसते हैं, तभी चीन हमारे इधर आता है, तभी हमारे इधर हमले हो जाते हैं, लेकिन आप उसके ऊपर कुछ भी नहीं बोल रहे हो। उन्हीं का हमला शायद आपको लग रहा होगा कि लोग भूल गए होंगे, लेकिन हम नहीं भूले। किसानों की जान गई, हम नहीं भूले। महिलाओं पे अत्याचार हुआ, हम नहीं भूले। विद्यार्थियों पे अत्याचार हो रहा है, हम नहीं भूले। हमारे सैनिक सीमाओं पे मर रहे हैं, मोदी साहब को लगता है कि ये लोगों ने भूलना चाहिए, हमें पूछना नहीं चाहिए, लेकिन हम हर पूछते रहे। ठाकुर साहब जवाब, हनुमंत पवार साहब विल अलाउ ठाकुर साहब स्पीक, देन आई एम गोइंग टू सुनैना मल्होत्रा, सुनैना मल्होत्रा जी। पहले ठाकुर साहब आप जवाब देना चाहें तो जवाब दे, नहीं तो हम शुरू बोलिए बोलिए ठाकुर साहब। बिल्कुल जवाब देना। हाँ, जान की कीमत की बात वो लोग कर रहे हैं जो लोग, कोविड चल रहा था, वैक्सीन भेजी गई, और जिस प्रदेश में इनके मुख्यमंत्री अशोक गहलोत मुख्यमंत्री थे, वहां कचरे के डब्बे में लाखों वाइल कोविड के वैक्सीन मिले हैं। सरकार इस तरह से काम कर रही थी, और उस पार्टी के नेता ये लोग बात करते हैं कि इनको लोगों के जान की बहुत कीमत है। ये 84 के दंगों में सरकार के मंत्री मिलके लोगों को कटवा रहे थे, और ये कहते हैं कि इनको लोगों के जान की बहुत कीमत है। डोकलम में हमारी सेनाएं लड़ रही थी, और इनके पार्टी के नेता चाइनीज एनवाय से जाके मिलके एग्रीमेंट कर रहे थे, राजीव गांधी फाउंडेशन में पैसे ले रहे थे, लेकिन इनको देश के सेनाओं की चिंता बहुत है। ये देखिए, ये टूल किट है, ये दुनिया भर की बात करेंगे, इस देश में एक नहीं नामवियार साहब, 10 टूल किट उजागर हो चुके हैं। जिस इस देश में जो घटनाएं होती हैं, राहुल गांधी का कमेंट पहले आया होता है और बाद में ये कहते हैं कि मैंने पहले ही कहा था। क्यों नहीं ये मान लिया जाए कि इस देश में जो इस तरह को देश को विखंडित करने की, देश के साथ खिलवाड़ करने की घटनाएं हो रही है, उसमें कहीं ना कहीं इस देश की कांग्रेस पार्टी, इस देश के दुश्मन जो है उनसे मिली हुई है, इसका क्या लोगों को समझ में नहीं आता है? इनको पवार साहब को ऐसा लगता है। भाषण देना बहुत आसान है, लेकिन इस बात को जस्टिफाई कर पाना बहुत मुश्किल है। आप इस बात को जस्टिफाई करिए कि आपको लोगों के जान की बहुत चिंता थी। अगर हम आप बोल रहे थे तो मैं नहीं बोल रहा, और सब जरा सुनिए, और सब जब आप बोल रहे थे, और सब जरा सुनिए, बिकॉज़ आई वांट डॉक्टर सुनिए मल्होत्रा आंसर। ये बातें कर रहे थे, मैं तो मुस्कुरा के सुन रहा था, और सब आप भी सुनिए। आप बताइए कि केंद्र जहां पे बसाऊंगा ना, और सब वहां पे वैक्सीन क्यों, और सब मैं आपके पास आऊंगा, प्लीज आप बताइए, आप बताइए टूल किट में क्यों शामिल हो जाते हैं? आप बताइए जब देश जो देश के दुश्मन है उनसे चोरी छुपे आप मीटिंग क्यों करते हैं? आप क्या एग्रीमेंट करते हो? आप उसके बारे में बताइए। आप पंजाब में इस तरह के टूल किट लाते हो, आप उसके बारे में क्यों नहीं बात करते? आप उसके बारे में बात नहीं करेंगे क्योंकि आपके पास उसका जवाब नहीं है। आपकी सब बातों का मेरे पास सिर्फ एक ही जवाब है कि आपने जितने हमलों और घटनाओं का जिक्र किया, उन हमलों और घटनाओं के बाद भी इस देश में कई चुनाव, प्रदेशों के चुनाव और केंद्र में भी चुनाव हो सका है, हो चुका है, लेकिन कांग्रेस पार्टी की झूठ, और कांग्रेस पार्टी हर कीमत पे झूठ बोलकर नरेंद्र मोदी जी और भारतीय जनता पार्टी को, सरकार को बदनाम करने की जो साजिश करती है, उस साजिश को इस देश की जनता समझ चुकी है, और इसीलिए बार बार आप लोगों को इस तरह की बात करने के बावजूद इस देश की सत्ता से लगातार बाहर रख रहे हैं, प्रदेशों की सत्ताओं से भी निकाल के इस देश की जनता बाहर फेंक रही है, क्योंकि इस देश के सामने आप लोग पूरी तरह से एक्सपोज हो चुके हैं। ठाकुर साहब, आई विल कम टू डॉक्टर सुरेना मल्होत्रा। डॉक्टर मल्होत्रा, आज शरद पवार जी, सुप्रिया सुले जी ने कहा द फायरिंग दैट टुक प्लेस इन उल्लासनगर पुलिस स्टेशन के अंदर, पुलिस स्टेशन के अंदर फायरिंग हुआ, एंड रिस्पॉन्सिबल बीजेपी एमएलए ऑफ द रूलिंग पार्टी, एंड शरद पवार साहब ने कहा कि ये क्या चल रहा है, दिस इज जंगल लॉ। शरद पवार साहब ने कहा जंगल लॉ। सुप्रिया सुले जी ने आगे जाकर कहा कि होम मिनिस्ट्री रिस्पॉन्सिबल, देवेंद्र फडणवीस जी इज रिस्पॉन्सिबल। क्या बिहार, यूपी, पुराने, अभी तो यूपी बहुत ट्रांसफॉर्म हो गया, क्या इस प्रकार लॉलेसनेस है डॉक्टर मल्होत्रा? एग्जैक्टली, आई मीन आई विल से इन मराठी, कुठे नेऊन ठेवला महाराष्ट्र आमचा, जो महाराष्ट्र
फुले शाहू आंबेडकर शिकवणी अंडर चालत होता तो आता कुठे नेऊन ठेवला महाराष्ट्राला. सब चीजों में अधोगती हो रही है महाराष्ट्र की. अभी सुरक्षा सुरक्षा लेके तो आई मीन दिस इज वी हैव नेवर हर्ड महाराष्ट्र यू नो सो मेनी थिंग्स हैपनिंग इन महाराष्ट्र एंड नाउ इट इज लाइक ओपन फायरिंग एंड ऑल. सो वेर इज द गृहमंत्री गृहमंत्री द एब्सोल्यूट फेलियर ऑफ द गृहमंत्री. महिला सेफ नहीं है. हर दिन में 83 रेप केसेस हो रहे हैं ये कंट्री में. तो कहां मतलब वेर इज द सुरक्षा फॉर द महिला. कैसे मतलब उनको अपना मतलब घर के बाहर निकलेंगे आप बताइए. ये कितना फायरिंग है ऐसा ओपनली हो रहा है पुलिस स्टेशन में हो रहा है एंड देन नथिंग इज बीइंग डन अबाउट इट. ठाकुर साहब ठाकुर साहब शरद पवार जी आपने आलोचना सुना. शरद पवार जी बोले जंगल लॉ चल रहा है. सुप्रिया सुले जी ने कहा ये क्या चल रहा है. ये देवेंद्र फडणवीस जी रिस्पॉन्सिबल होम मिनिस्ट्री है क्या. और अलग उद्धव ठाकरे जी संजय राउत जी टूट पड़े बोले कि एकनाथ शिंदे जी वर्सेस देव फडणवीस जी क्या ये चल रहा है घर सरकार में. क्या सरकार में ट्रिपल इंजन एक एक दूसरे के खिलाफ षड्यंत्र रचा रहे. ठाकुर साहब नहीं नहीं देखिए ऐसा है कि वो एक बहुत ही दुखदायी घटना है और जो चीज गलत है उसको गलत कहना पड़ेगा. सरकार उस मामले में बहुत सख्ती से पेश आ रही है और आप उसके नतीजे देखेंगे. लेकिन किसी घटना को किसी नेता से जोड़ देना तो नामियार साहब ये मैं क्या कहूं कि जब इस महाराष्ट्र में आग लगी थी बम विस्फोट हो रहे थे इस महाराष्ट्र में और लोग बुरी तरह से आतंकवादी घटनाओं से त्रस्त थे उस समय के मुख्यमंत्री शरद पवार जी थे. तब शरद पवार जी ने ये कहा था कि ये जंगल राज है. और क्या नैतिकता के तौर पर शरद पवार जी ने इस्तीफा दिया था क्या. शरद पवार जी को तो इस तरह की बातें ही नहीं करनी चाहिए क्योंकि उनके किटी में इतने भयानक भयानक चीजें हैं कि उसी समय का फेलिक्स डिसूजा जिसने आरोप लगाया था कि दाऊद के आदमी अनिल राय के साथ में शरद पवार जी दुबई गए उनके प्लेन में दाऊद का आदमी गया जिन पे इतने गंभीर गंभीर आरोप लगे हों वो अगर किसी घटना पे इस तरह का रिएक्शन देते हैं हम लोग बिल्कुल इस बात को कबूल नहीं करते हैं कि कोई फायरिंग हो जाए और किसी को गोली मारी जाए. इसकी वकालत भारतीय जनता पार्टी कभी नहीं कर सकती और कोई कितना भी बड़ा हो उसके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई होगी. लेकिन वो नेता जिन्होंने अपने आंखों के सामने देश जलते देखा हो जिन्होंने देश जलवाया हो वो लोग जब मॉरल साइंस पढ़ाते हैं तब अच्छा नहीं. देश जलवाया हो ये क्या आरोप क्या कुछ अरे कुठे ने उड़ाले महाराष्ट्र का. मैं कुठे ने उड़ाले महाराष्ट्र का मैं तुम्हारा सांगतो महाराष्ट्र कुठे ने उड़ाले आता मी सांगतो तुम्हाला सगळ्या गुजरातला घेऊन दंगली घडत होती. ऐका जरा दंगली घडत होती महाराष्ट्रात आतंकवादी अटॅक होत होत्या त्याच्या नंतर आता बीजेपीची जेव्हापर्यंत 2014 पर्यंत बीजेपीची सरकार देशात आहे आणि महाराष्ट्र सुद्धा सरकार देवेंद्र फडणवीसांची होती 5 वर्ष का नाही घडली दंगल आणि का नाही झाले आतंकवादी इथे घेऊन आलो आम्ही काही आम्ही इथे घेऊन आलो फक्त लिहून दिला ऑफिसच्या लोकांनी ते वाचून दाखवायचं नसतं. डॉक्टर मल्होत्रा जो इश्यू उठा रहे जरा सुन लेते हैं उनका. जैसे डॉक्टर मल्होत्रा कह रही है शरद पवार साहब कह रहे हैं सुप्रिया सुले जी कह रहे हैं उद्धव ठाकरे जी कह रहे हैं बोले कि पहले टाटा एयरबस चले गए फिर वो ड्रग पार्क चले गए अलग अलग पार्क चले गए उसके बाद सबमरीन डील वाचन चले गए उसके बाद फिल्म फेयर भी गए क्रिकेट मैच भी गए हर चीज. प्लीज प्लीज आप जरा आगे डॉक्टर सुनिए ना ठीक है उनके बाद आप बोलिए ना विस्तार से बोलिए ठाकुर साहब दो मिनट सुनिए. अच्छा बोलिए सुने ना बहन बोलिए कारखाना भी गया. सो मेनी थिंग्स हैव हैपेंड. डायमंड का इतना बीकेसी इतना फेमस था पूरा का पूरा वहां चला गया. अभी मैंने सुना है कि शायद वापस आ जाएगा आई डोंट नो व्हाटएवर. आप लोग सुन ही रहे हैं ना कुछ गया नहीं है अभी और है ऑलरेडी. सुनी सुनाई बातों पे मत कहिए बहन. जो चीजें रियलिटी है आपको ये जानकारी होनी चाहिए कि आज भी देश के ग्रोथ में जो सबसे ज्यादा जीडीपी कंट्रीब्यूशन है इस देश को एक नंबर पे महाराष्ट्र है दो नंबर पे उत्तर प्रदेश है तीन नंबर पे गुजरात है. पहली चीज. दूसरी चीज जितने भी डेवलपमेंट के काम है महाराष्ट्र में मुंबई में
देखिए जहां जहां पोर्ट है, मुंबई में भी पोर्ट है, ये विकसित क्यों हुए? क्योंकि यहाँ पे संभावनाएं थी विकास करने की। जिस तरह की विकास की संभावनाएं जहां पे होंगी उस तरह के विकास हर जगह किया जाएंगे। आप बीमारू उद्योग और बीमारू प्रदेश बताने वाला उत्तर प्रदेश आज भारतीय जनता पार्टी की डबल इंजन सरकार की गवर्नेंस की वजह से इस देश को दूसरे नंबर पे जीडीपी में कंट्रीब्यूशन कर रहा है। ये एक चमत्कारी चीज है कि नहीं है, मान्य करिए ना आप लोग इसको। कोई अच्छी चीज होती तो उसको मानते क्यों नहीं आप लोग? पूरा बल लिए उसको, महाराष्ट्र और आगे बढ़ेगा, मुंबई और तरक्की करेगा, और मुंबई की एक नंबर की जो स्थिति है जीडीपी ग्रोथ में कॉन्ट्रीब्यूशन की है इसी तरह से बनी रहेगी। आप लोग कृपया करके इस देश के लोगों को मिसगाइड मत करिए। आप लोग जो भी चीजें बातें करते हैं वो फैक्ट से बैक्ड अप होनी चाहिए, फैक्ट होने चाहिए उसके पीछे। क्योंकि आरोप लगाना है इसलिए आरोप लगा दीजिए, डॉक्टर मोदी का विरोध करना है इसलिए देश का विरोध कर दीजिए, ये बात ठीक नहीं है। ये इंडिया अलायंस, वी कम टू द लास्ट स्टेज ऑफ द प्रोग्राम, डॉक्टर सुरेंद्र मल्होत्रा, क्या इंडिया अलायंस जो शरद पवार साहब ने बहुत मेहनत किया, अपने एफर्ट्स डाल के सीमेंट करने का कोशिश किया, इंडिया अलायंस ममता बनर्जी शरद पवार साहब ने बात, नीतीश कुमार शरद पवार साहब ने बात किए, अलग अलग घटक दल को शरद पवार साहब ने बात करके एक साथ लेके आए थे, मगर वो हम देख रहे हैं कि फूट रहे। ममता बनर्जी बाहर गए, नीतीश कुमार बाहर गए, अरविंद केजरीवाल इधर उधर उस तरफ, तो क्या शरद पवार साहब फिर हासिल हो जाएंगे कि इन पूरे इंडिया घटक दल को एक बनाने में, और 53 से जो कांग्रेस का टैली है वो इंडिया अलायंस 270-275 तक ले आएंगे? डॉक्टर मल्होत्रा जी, डॉक्टर सुरेंद्र मल्होत्रा, दे आर गोइंग टू ट्राई द लेवल बेस्ट टू डू दैट। एंड ममता बनर्जी तो क्या, आई थिंक शी जस्ट कम एंड जॉइन एंड शी इज पार्ट ऑफ द होल थिंग। नीतीश कुमार तो ऑफकोर्स चले गए, तो बीजेपी ने भी बोला था हम नीतीश कुमार को कभी नहीं लेंगे वगैरह, मगर वो तो हाथ खोल के मतलब उनको ले लिया है। तो व्हाट अदर पीपल सी, दे हैव टू, मतलब इफ दे हैव टू विन दे हैव टू ऑल कम टुगेदर एंड दे विल, दैट्स द रीजन ऑल दिस मीटिंग्स एंड ऑल एवरीथिंग इज हैपनिंग एंड देयर इज अ क्वाइट वेरी पॉजिटिव नोट अबाउट इट। सो दे विल ट्राई देयर लेवल बेस्ट टू डू दैट एंड पीपल आर ऑल्सो रियलाइजिंग द होल थिंग। पीपल आर रियलाइजिंग कि खाली वादे जो होते हैं विकास है, ये सब वादे होते हैं, व्हाट इज एक्चुअली हैपनिंग द होल थिंग, द पीपल आर ट्राइंग टू नो देयर, द मोदी गवर्नमेंट इज ट्राइंग टू डाइवर्ट द पीपल। ये बहन जी वो पूछ रहे हैं इस घमंडिया अलायंस का क्या होगा। डॉक्टर साहब आपके पास आ रहे हैं 2 मिनट में, फिर आप विस्तार से बोलिए ना, विस्तार से बोलिए, आपको फुल टाइम मिलेगा। आप के बारे में पूछ रहे थे इसलिए, अरे सुनिए तो सही, ठाकुर साहब सुनिए तो सही, उसके बाद राइट टू मेक देयर अलायंस, एवरीबॉडी हैज द राइट टू मेक देयर अलायंस, यू ऑल कैन आल्सो मेक अलायंस विद व्हाटएवर हूएवर you all get along with, everybody has a right and it is in a democracy, so they will fight. तो क्या ठाकुर साहब, जैसे डॉक्टर सुरेना मल्होत्रा जी ने कहा कि पवार साहब, शरद पवार साहब will definitely patch the alliance back, इंडिया अलायंस को पैच करेंगे, और 53 जो कांग्रेस का टैली है सब मिला के 272 प्लस 100% हो जाएगा, क्या आपको लगता है जोड़ो यात्रा, जो भारत जोड़ो न्याय यात्रा से 53 से 270 बिकॉज महाराष्ट्र में एंड होने वाले, वहां से शुरू हो गए, ईस्ट से महाराष्ट्र में एंड होगा, संजय ठाकुर साहब क्या मोदी सरकार को खतरा है? नहीं, टाइम वेस्ट कर रहे हैं, 10 दिन उत्तर प्रदेश में घूमने वाले हैं, तो 10 दिन में उत्तर प्रदेश घूमने से एक सीट भी नहीं मिलेगी, एक सीट जो कांग्रेस के पास थी माता जी की वो भी हारने वाले हैं। और पहले ही इस देश के प्रधानमंत्री ने इस इंडिया अलायंस को बता दिया था कि ये घमंडिया अलायंस है। घमंडिया अलायंस जो हम लोग कहते हैं प्रदीप जी, उसके पीछे कारण है, सारे जो है घमंडी लोग हैं वहां पे, सबको प्रधानमंत्री बनना है, शरद पवार साहब को भी प्रधानमंत्री बनना है, ममता बनर्जी जी को भी प्रधानमंत्री बनना है, दूसरे नेताओं के भी प्रधानमंत्री बनना है। तो जब पहले उन लोगों का तय हो जाए कि प्रधानमंत्री कौन बनेगा तब तो अलायंस होगा। और मैं नहीं कह रहा था, अभी कांग्रेस के प्रवक्ता बैठे थे वो कह रहे थे कि कल को क्या पता शरद पवार भी आपके बगल में बैठे हों, तो कांग्रेस को चिंता है शरद पवार जी की। और बहन आप अपने पार्टनर को दिलासा दिलाइए कि ऐसा कुछ हो रहा है कि नहीं हो रहा है, क्योंकि आप लोगों को पता होगा, हमको तो कुछ नहीं पता है, लेकिन आपके कांग्रेस के पार्टनर कह रहे हैं कि क्या पता कब पवार साहब जाके वहां बैठेंगे। तो इतना अविश्वास अपने पार्टनर्स के प्रति, इतना अविश्वास अपने पार्टनर्स के प्रति आता है। आज जो सारी परिस्थितियों के बावजूद भी आप लोग उनके साथ खड़े, सारी मुश्किलों को झेल के पवार साहब खड़े हैं कांग्रेस के साथ, उसके बाद कांग्रेस के प्रवक्ता कह रहे हैं कि क्या पता कल को वहां हो, मतलब पवार साहब की क्रेडिबिलिटी के बारे में अभी कांग्रेस के प्रवक्ता बोल के गए हैं कि इस तरह से हो सकता है, तो मैं उसके बारे में क्या कहूं? एक घमंडिया अलायंस
ये कहीं कुछ नहीं होने वाला, क्योंकि स्वार्थी लोगों का अलायंस है टुगेदर। नामियार साहब, ये स्वार्थी लोगों का अलायंस है, सारे स्वार्थी लोग एक जगह झुके हुए हैं। इनको डर इस बात का था कि ये जितनी चोरी की है इतने सालों तक, अब उस पर एक्शन हो रहा है, जेल जाना पड़ेगा, इसीलिए ये लोग बिलबिला रहे हैं। लेकिन ये घमंडी अलायंस के लोग कभी एक साथ आ नहीं पाएंगे। डॉक्टर सुरेंद्र मल्होत्रा जी, लास्ट वर्ड आपके, ठाकुर साहब आपके पास। डॉक्टर सुरेंद्र मल्होत्रा जी, नाउ 62% वोट शेयर, राहुल गांधी शरद पवार साहब का कहना है कि वो एंटी मोदी 62% वोट शेयर है पूरे देश में, और शरद पवार इनिशियली पवार साहब ने बहुत सबको इकट्ठा कर लिया, क्या ये 62% वोट शेयर वापस एक होगा? डॉक्टर सुनील मल्होत्रा जी, एंड हाउ मच सीट्स यू आर गोइंग टू गेट? सी, डेफिनेटली दे विल ट्राई देयर लेवल बेस्ट, बिकॉज सी दे हैव टू कम टुगेदर। मोदी जी मतलब बीजेपी को ये करना है तो दे हैव टू ऑल कम टुगेदर विद ओनली वन इंटेंशन, दैट इज व्हाट पवार साहब हैज बीन सेइंग, that all like-minded people should come together and they should remain like-minded till the end. That is the main thing. Now let's see what happens. So you think 272 पार हो जाएगा? 270 the middle figure है, वो पास हो जाएगा पार, Dr. Malhotra? Yes. Yeah, 62. You know. Yes, why not? Yes. We have to be optimistic. We have to be positive, and then only we can perform. Nambiar sir. ठाकुर साहब, उनके गिनती आपको मालूम है, 68% वोट शेयर मोदी साहब के खिलाफ है, वो सबको इकट्ठा करके। नामियार साहब, यही बता रहा हूँ आपको, बीजेपी का ही 50% प्लस 52%, अगर ये गणित है क्या आपको, क्या लगता है पवार साहब को गणित नहीं आती? बहुत अच्छी गणित आती है, पवार साहब नैरेटिव सेट कर रहे हैं। क्या 100-52 = 62 होता है क्या? ये कौन सी गणित बता रहे हैं पवार साहब देश को? भारतीय जनता पार्टी का अकेले का वोट शेयर मोर देन 52% है, तो 62% कहां से आ गया भाई साहब? ये गणित जो नैरेटिव सेट कर रहे हैं पवार साहब, इस देश की जो जनता जो पढ़ी लिखी नहीं है, जो गांव देहात में दूर दराज में रहते हैं, उन लोगों को इनको ये पता नहीं है कि इस देश की वो जनता हमसे भी ज्यादा समझती है और जानती है, और उनको ये पता है जब अकेले भारतीय जनता पार्टी के 52% से ज्यादा वोट शेयर है और भारतीय जनता पार्टी 62% के लिए काम कर रही है, तो ये बाकी का 62% भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ आया कहां से? 42% को जिस तरह से 62% बना रहे हैं, उसी तरह से 272 से इनकी सीट ऐसा न हो कि 117 हो जाए, 100 हो जाए, 100 सीट अपनी बचा पाए, ये लोग उसी में खुश रहे, 272 का सपना छोड़ें। So, thank you, that's the end of the program. Thank you, Sanjay Thakur Saab from the BJP, Dr. Sulana Malhotra Ji from the Sharad Pawar NCP. Thank you very much. It's been a fantastic discussion. I hope the whole country enjoyed this particular discussion. Very, very informative. Thank you so much. Thank you so much. As the Constitution, the preamble to the Constitution says, we the people hereby resolve to constitute India into a sovereign, socialist, secular, democratic republic, and to secure to all its citizens justice, equality, liberty and fraternity. Justice that is social, economic and political. Equality before the law and equal protection of rights. Liberty, freedom of speech, expression, faith, worship and belief. Right to life, liberty and pursuit of happiness. Then we talk about fraternity is eternal brotherhood and believing in the territorial and the political integrity of the nation. As we always say, the law is the crystallization of habits and thoughts of the society. When a society degenerates or the moral fiber is impaired, the legal system reflects its depravity. We should not allow the legal system to fall down. That is what Mr. Home Minister of Maharashtra, Devendra Fadnavis, will have to work upon. The firing, isolated firing incident at Ulhasnagar, outskirts of Mumbai. One particular incident shouldn't point a finger on the efficiency of the Home Department. The efficiency of Devendra Fadnavis ji. That is what Devendra Fadnavis ji should answer. Has the state taken all precautions? Has it taken, opted all its legal remedies where this particular act has taken place? Jo firing incident hua, kya paryapt tarike se sarkar ne kadam uthaye hain? Ye ek vishay hai. Aur jab tak aise incidents aur sarkar ke jo action ek deterrent jaisa ek message pura rank and file down to the last person जाता नहीं है, that you cannot mess with the law and order of the state. Till then, the government will have to do a lot to do. That's all from Pradeep Nambiar. Nation Now will come with more such news from the nation, Maharashtra and Mumbai. Till then, it's bye for now.